राम, कैसे हैं आप लोग? तो भाई कई बार क्या है कि हमारी गाड़ी में ऐसे देखिए आप, इस तरह की आवाज आती है। ये देखिए, ये चू चू ऐसा लग रहा है भाई कोई रो रहा है स्टेयरिंग को काटने पे इधर उधर। और चलाने पे भी दिखा देता हूँ कि किस तरह की आवाज है। सामने भाई पूरा रोड तो बिल्कुल कबाड़ा ही है, तो इस पे चेक करते हैं। ये देखिए, चू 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 भाई ऐसा कू कू कर रहा है कि पूछो मत यार, इतना ज्यादा ना। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको कि ये क्या चीज़ की समस्या है भाई, जो कि ये गाड़ी पूरा चूं चूं एकदम इरिटेट कर दिया है। गाड़ी वाला तो भाई कह रहा है गाड़ी छोड़ देता हूँ मैं इसके लिए अब। तो ठीक है, मैं फाइनली गैरेज पहुँच के दिखाता हूँ आपको क्या दिक्कत है। खराब रोड पे तो खराब रोड पे भाई, प्लेन रोड पे भी आवाज़ आ रही है पूरा। इस रोड पे देख रहे हैं आप, रोड कितना बढ़िया है लेकिन आवाज़ फिर भी आ रही है। क्या आ रही है? ये देखिए भाई, घुमाने पे देखो, ऐसे ऐसे करना। आवाज़ करो और इधर घुमा, सीधा करके इधर सीधा कर। हाँ घुमा ऐसे ऐसे। इसमें हुआ कुछ नहीं है भाई, स्टीयरिंग काटना पूरा, इधर पूरा काटना। हाँ बस भाई, इसका आर्म का एंड जो है ना, ये चींची कर रहा है ये। यहाँ से यहाँ ऑयलिंग कर देंगे, बंद हो जाएगा। ये यहाँ से भाई फट गया है, ये देखिए, ये सूखा चल रहा है इसीलिए चींची कर रहा है। ऑयल डाल देंगे, बंद हो जाएगा भाई इसके अंदर। वाह, बिल्कुल खत्म हो गई ना। ठीक है अब ठीक है। वही था, ऑयलिंग कर दिया भाई वहाँ पे। अभी आप देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्ट हो गया भाई। आवाज़ तो सारी खत्म हो गई। थोड़ा चला के भी दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखिए भाई, खराब रोड में भी नहीं आ रही आवाज़। तो बस भाई ये छोटा सा ट्रिक था, खराब कुछ नहीं होता। कई बार क्या होता है, छोटे से फॉल्ट की वजह से आवाज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो बस ठीक है भाई, इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राम राम जी।